स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल जॉब फॉर्म फिल में। आज मैं आपसे इस वीडियो में एयर इंडिया में जो कैबिन क्रू एंड कंट्रोलर असिस्टेंट की वैकेंसी आई हुई है उसके बारे में डिस्कस करूंगा और साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि आप इस वैकेंसी को कब और कैसे घर पर बैठे ही अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ये जो रेड सब्सक्राइब का बटन है इस पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल का आइकन है उसे भी प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली सभी वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एयर इंडिया रिक्रूटमेंट 2018 की। यहाँ एयर इंडिया रिक्रूटमेंट 2018 में 346 कैबिन क्रू असिस्टेंट कंट्रोलर एंड अदर पोस्टें निकली हुई हैं और ये जो पोस्टें हैं इसके लिए आपको कोई भी फ़ीस फिल करने की ज़रूरत नहीं है। इसकी जो फॉर्म फिल करने की स्टार्टिंग डेट है वो 12 अप्रैल 2018 है, यानी कि इसकी डेट स्टार्ट हो चुकी है। आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। इसकी लास्ट डेट जो अप्लाई करने की है वो 2 मई 2018 है और इसका जो रिटन एग्ज़ामिनेशन टेस्ट होगा वो 6 मई 2018 को अनाउंस किया जाएगा। इसकी मिनिमम एज लिमिट जो है वो 18 ईयर है और मैक्सिमम एज लिमिट इसकी 27 ईयर है। और इसके लिए आपके पास जो क्वालिफ़िकेशन है वो +2 डिप्लोमा और डिग्री होनी चाहिए। इसकी जो कैबिन क्रू की वैकेंसी है वो 295 है और आपको बता दें कि अगर आप इस वैकेंसी को अप्लाई करना चाहते हैं तो ये जो अप्लाई के सामने क्लिक केयर का ऑप्शन है इस पर क्लिक करके आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। इसे अप्लाई करने का लिंक आपको मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उससे आप आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो नेक्स्ट पेज खुलेगा वो इस प्रकार का होगा। इसमें आप जो इसके लेफ़्ट साइड लिखा हुआ है क्लिक केयर टू अप्लाई फॉर कैबिन क्रू, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा पेज खुल जाएगा। इसके बाद आप जो ये क्लिक केयर टू अप्लाई ऑनलाइन लिखा हुआ है आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप इसकी फुल नोटिफिकेशन पढ़ लेंगे तो रीड कर लेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा। आपको इसके लिए एक वैलिड ईमेल आईडी चाहिए होगी और इसके लिए पासपोर्ट साइज़ जो फ़ोटो होगी वो 10 KB से 35 KB होनी चाहिए और इसका फॉर्मेट जो JPG या JPEG होना चाहिए। आपको इसके लिए MBBS डॉक्टर के पास से मेडिकल सर्टिफिकेट भी लेना होगा, उसके बिना आप इसे अप्लाई नहीं कर सकते। और इसके लिए जो SC/ST कैंडिडेट है उसके लिए कोई फ़ीस नहीं है। अगर आप इस पे क्लिक केयर टू अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक इसका ऑफिशियल ऐसा पेज खुल जाएगा। आप इस पर क्लिक करके इसे नॉर्मली अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आप अपनी फुल डिटेल भर लीजिए, यानी कि डेट ऑफ बर्थ, कैंडिडेट नेम, फुल एड्रेस, फादर मदर नेम, जिसके पास आपने मेडिकल करवाया उस डॉक्टर का नेम, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर, हाइट, वेट, सब कुछ आप इस पर फिलअप करके इसके नीचे जो जहाँ पर आप फिल करके जो जे डिक्लेरेशन का ऑप्शन दिया हुआ है आप इसे क्लिक करेंगे तो जहाँ पर एक सबमिट का ऑप्शन आएगा आप उसमें उस पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो ये फॉर्म है सबमिट हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स, ये थी वैकेंसी एयर इंडिया में जो कैबिन क्रू की निकली हुई थी। उसके बारे में आपको मैंने फुल डिस्क्रिप्शन में भी बता दूंगा। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और इसे शेयर करें। और साथ में जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को, जो ये रेड सब्सक्राइब का बटन है, इस पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई दिस वीडियो।